ये है भाई पल्सर एंड 250। अभी जस्ट थर्ड सर्विसिंग इसकी पूरी करा के लाया हूँ और ये अभी से 7-8 किलोमीटर लेके आया हूँ और ये इसके इंजन से खर्र खर्र की आवाज़ आने लगी। अब भाई मैं क्या कहूँ भाई, क्या सर्विसिंग करते हैं यार। अब मैं आज भी मैं खड़ा हूँ। अब यहाँ से सर्विस सेंटर 15 किलोमीटर की, हाईवे में मतलब 7 किलोमीटर रेगुलर चलाया स्पीड में, तब जाके तेज़ खर्र खर्र आने लगी आवाज़।